कबीर दास जी ने कहा है कि दोष पराया देख के चला हसत हसत, अपने याद ना आवे ताको आदि ना अंत। अर्थात दूसरों के दोष देखकर लोग हंसते हैं, लेकिन उन्हें अपनी कमियां नजर नहीं आती, जिसका ना आदि है ना अंत। मनुष्य का स्वभाव वह दूसरों की कमियों को ढूंढने में ही व्यस्त रहता है, लेकिन ऐसे लोग ना तो स्वयं प्रसन्न रहते हैं और ना अपने जीवन से कभी संतुष्ट हो पाते हैं। बाइबल में मत्ती रचित सुसमाचार उसके अध्याय 7 में लिखा है कि दोष मत लगाओ, दोष मत लगाओ ताकि तुम पर भी दोष न लगाया जाए। जिस नाप से तुम दूसरों के लिए नापते हो, उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। तो इसी विचार पर आधारित अपनी एक कविता प्रस्तुत कर रही हूँ। शीर्षक है क्या जानते हो तुम। क्या जानते हो तुम, ये जो बोझ ढो रहे हो उसके तले स्वयं दब रहे हो। ईर्ष्या जलन आलोचना करते करते, ईर्ष्या जलन आलोचना करते करते कितने कुंठित हो गए हो तुम। दूसरों की कमियां ढूंढते ढूंढते तुम स्वयं एक वृक्ष के ठूंठ सा हो गए हो। दूसरों की कमियां ढूंढते ढूंढते तुम वृक्ष के ठूंठ सा हो गए हो। प्रकाश में भी अंधकार ढूंढ लेने की अद्भुत कला है तुम में। प्रकाश में भी अंधकार ढूंढ लेने की अद्भुत कला है तुम में। लेकिन क्या जानते हो तुम, लेकिन क्या जानते हो तुम स्वयं अंधकार में लिपटी एक नाकाम हस्ती बन गए हो। और सुनो, जब भी फुफकारते हो तुम, दूसरों की अच्छाइयों को डसते हो तुम, तो क्या जानते हो तुम स्वयं तुम में कितना जहर फैल जाता है। चाहते हो अगर आजाद होना, दुर्बलताओं पर विजय पाना, तो एक शब्द अंतर मन में सहेज लेना, इसके मर्म को समझ लेना। प्रेम जो सब कुछ ढक देता है, वो जो सदियों से जमी धूल है, उसे पल भर में धो देता है। क्या जानते हो तुम, ये बोझ जो ढो रहे हो उसके तले स्वयं दब रहे हो। इस बोझ को छोड़ो, इस बोझ को छोड़ो तो जानोगे तुम। इस बोझ को छोड़ो तो जानोगे तुम। दूसरों को सवार कर संवरती है जिंदगी, दूसरों को सवार कर संवरती है जिंदगी।